इस खौफनाक फ्लड में मेरी गाड़ी तो डैमेज हो गई है और मैं आगे चल के आपको दिखाऊंगा कि प्रोसीजर क्या है कि कैसे मैं अपनी गाड़ी का क्लेम कर सकता हूँ। कि ओले पड़ रहे थे, इसकी वजह से मेरी गाड़ी जो है पूरी की पूरी डैमेज हो गई है। आज तक सऊदी अरब में नहीं देखे थे। अपनी जान बचा के भागने की कोशिश कर रहा था इस खौफनाक बारिश में और जगहें ढूंढ रहा था कि अपनी गाड़ी को किसी तरह से बचा सके। अभी मैं गाड़ी को नीचे लेके जाऊंगा, नीचे जाके मैं इसकी तस्वीरें लूंगा। तस्वीरें लेने के बाद तस्वीरों का प्रिंट लूंगा, अपने अकामे का प्रिंट लूंगा, लाइसेंस का प्रिंट लूंगा, इस्तेमारे का प्रिंट लूंगा और दफ़ाल मदनी में वो फॉर्म मिलता है वो फिल करके मैं सारी चीज़ें सबमिट कराऊंगा। तो इंशाल्लाह जो जो नुकसान हुआ है वो इस गवर्नमेंट भरेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो भाई लोग, मैं बता रहा था अभी मुझे कंफर्म नहीं है कि पैसे कितने मिलेंगे और कब मिलेंगे और इसके अलावा क्या क्या रिक्वायरमेंट होगी। जो रिक्वायरमेंट अभी थी वो मैंने आपको बता दी है और अब हमने अपना आईबीएन नंबर भी देना है। तो चलें भाई लोग नीचे चलते हैं और नीचे चल के मैं इस गाड़ी की तस्वीरें लेता हूँ। भाई लोग, शीशा भी पूरा डैमेज हो चुका है और गाड़ी में काफ़ी जगह पे डेंट हैं। जो ओले गिरे थे काफ़ी हैवी किस्म के थे। ये पहली बार मैंने सऊदीया में देखा है जिसकी ओलों की वजह से गाड़ी थोड़ी डैमेज हुई है। कोई गाड़ी लेता हूँ उसका क्रैश टेस्ट ज़रूर देखता हूँ। वो देख के काफ़ी जो है ना इन्फॉर्मेशन आ जाती है कि गाड़ी खुदा ना खास्ता अगर एक्सीडेंट हो तो कितनी सेफ़ है गाड़ी। तो ये मैं हमेशा चेक करता हूँ। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सेफ़ है ये गाड़ी। साइड पे एयर बैग्स हैं, फ्रंट पे एयर बैग्स हैं, तो आराम से जो अंदर पैसेंजर बैठे हुए हैं इंशाल्लाह उनको ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होगी खुदा ना खास्ता अगर एक्सीडेंट होता है। बाहर निकलते हैं और सबसे पहले आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कि गाड़ी किधर किधर से डैमेज हुई है। बोनेट पे जो है 5-6 मेरे ख्याल से डेंट पड़े हुए हैं। इसको थोड़ा साफ़ करेंगे तो क्लियर नज़र आएगा थोड़ा, लेकिन आप ये देख सकते हैं 5-6 तो ये सामने ही नज़र आ रहे हैं बिल्कुल क्लियर, मोटे मोटे। यहाँ पे भी 2 डेंट हैं और पैसेंजर साइड पे पीछे की जगह पे यहाँ पे भी 2-3 डेंट हैं। तो भाइयों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलना। तस्वीरें इस तरह से फॉर्म भी आपको मिल जाएगा। फॉर्म फिल करने के बाद तस्वीरें, अपना आईडी कार्ड, इस्तेमारा, ड्राइविंग लाइसेंस और आईबीएन नंबर फिल करके सबमिट करा देना है दफाल मदनी के ऑफिस में, जो अस्कान के पीछे है, तमाम अस्कान के पहले ये अस्कान के पीछे पेट्रोल पंप के सामने है ये ऑफिस। और आपने अगर यूज़ कार देखनी है सऊदी अरब में कितनी की है तो लेफ़्ट साइड पे क्लिक करें और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है तो राइट साइड पे जो फूड एंड व्हील्स लिखा हुआ है उस पर दबा के आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया।